फिशिंग करने का यह तरीका काफी आकर्षित लगता है। दोस्तों, यह लड़के नुकीले भाले को बार बार पानी में मारकर यहाँ पर मछलियाँ पकड़ रहे होते हैं। तभी अचानक इस लड़के को पानी में कुछ हलचल होते हुए दिखाई देता है। फिर यह लड़का तुरंत ही छलांग लगाकर उस जगह पर भाले को मारता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, इसके भाले में मछली फंसी होगी या नहीं? उसे जानने से पहले अगर आप भी क्यूट है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और क्यूट नहीं है तो रहने दो फिर। फिर भाले को पानी से बाहर निकालने पर अंदर मॉन्स्टर फिश फंसी होती है, जिसे देख यह लड़के काफी खुश हो जाते हैं। आज इनकी दावत पक्की।